आगे हमने त्रिफला चूर्ण, रसायन चूर्ण, हिंगवाष्टक चूर्ण आदि की डिटेल में माहिती ली थी। आज वैसा ही कोई चूर्ण हम जानने वाले हैं जिसका नाम है त्रिकटु चूर्ण। वैसे वर्षा ऋतु और विंटर यानी कि सर्दी की ऋतु, यह दोनों सीज़न ऐसी है कि घर में त्रिकटु चूर्ण होना ही चाहिए। आपको छोटी मोटी अनेक बीमारियों में यह अद्भुत परिणाम देगी। तो आज जानकारी लेंगे त्रिकटु चूर्ण की। मैं हूँ डॉक्टर देवांगी जोगल, जोगी आयुर्वेद हॉस्पिटल सूरत से। त्रिकटु में दो शब्द का संयोजन है। त्रि यानी तीन और कटु संस्कृत में तीखी चीज को कटु कहा जाता है, यानी तीन तीखी औषधियों का संयोजन जिसके अंदर है सोंठ, काली मिर्च और पिपली। यह तीनों को मिला के जो चूर्ण बनता है उसका नाम है त्रिकटु चूर्ण। त्रिकटु की पहली वनस्पति है सोंठ। सोंठ का पर्याय है विश्व भेषज और महौषध, यानी विश्व की कई बीमारियों का ये उपाय है और बहुत सारी बीमारियों में सोंठ उत्तम परिणाम देता है जो घरेलू है, हमारे किचन में विद्यमान है। सोंठ का सर्वश्रेष्ठ गुण है कफनाशक और शरीर में कफ और वात के कई डिसीज में यह उत्तम परिणाम देती है। काली मिर्च वह त्रिकटु का दूसरा औषध है। हमें पता है कि काली मिर्च क्लाइंबर्स है, उसको वेल्लेस संस्कृत में कहा जाता है और उसके दूसरे पर्याय है कृष्ण या श्याम, क्योंकि वह ब्लैक कलर के सीड्स होते हैं। काली मिर्च के लिए संस्कृत में बहुत अच्छा श्लोक है, मरीचम कटुकम तीक्ष्णम दीपनम कफवातजित उष्णम पित्तकरम वृक्षम श्वासशूल कृमीन हरित। लास्ट दो लाइन में आचार्यों ने बताया है कि उष्णम पित्तकरम वृक्षम, जो काली मिर्च है वो उष्ण है, स्वभाव में गर्म है, शरीर में पित्त बढ़ाती है और ड्राइनेस रुक्षता बढ़ाती है। श्वास यानी कि अस्थमा, शूल यानी कि शरीर में कोई भी प्रकार का दर्द और कृमि यानी कि वॉर्म्स को काली मिर्च दूर करती है। त्रिकटु की तीसरी वनस्पति है पिपली, जो दो प्रकार की होती है। गीली जो पिपली होती है वह मधुर होती है, कफ कारक होती है, यानी कि शरीर में कफ बढ़ाने वाली होती है, पचने में भारी और स्निग्ध होती है। जबकि उससे अपोजिट गुण वाली जो ड्राई पिपली होती है वह शरीर में कफ को कम करती है, शरीर में वायु को भी कम करती है और श्वासकाशनाशक यानी कि शरीर में अस्थमा और खांसी को कम करती है। यह त्रिकटु चूर्ण में हम ड्राई पिपली का ही इस्तेमाल करते हैं। त्रिकटु चूर्ण में तीनों चीज़ एक समान मात्रा में ली जाती है। सबसे पहले सोंठ ले लो, दूसरा काली मिर्च उसको पीस लो और तीसरा है पिपली, उसको भी पीस लो। तीनों चूर्ण को एक साथ मिलाकर छलनी से छान लो और एक डिब्बे में भर लो। यह हो गया आपका त्रिकटु चूर्ण। त्रिकटु चूर्ण के गुणों के बारे में अगर चर्चा की जाए तो त्रिकटु का सबसे उत्तम गुण है दीपन पाचन। दीपन यानी कि भूख लगाने वाला चूर्ण है। अगर आपको अरुचि रहती है, पेट में भूख ज़्यादा महसूस नहीं होती है, खाने का टाइम होता है और खाने का कार्य निपटाने के लिए आप खा लेते हो, तो खाने के 1 घंटे पहले 500 मिलीग्राम से लेके 1 ग्राम तक त्रिकटु चूर्ण हनी में मिला के आप चाट लो। अगर आपको डाइजेशन सही करना है तो खाने के आधे घंटे बाद त्रिकटु चूर्ण को छाछ यानी कि बटर मिल्क में मिला के आप ले सकते हो। त्रिकटु का दूसरा महत्व का गुण है वातानुलोमन और शूल प्रशमन। जैसे कि हमें पता है कि तीनों वनस्पति ऐसी है जो बॉडी में से वायु को दूर करती है, तो नेचुरली तीनों का कॉम्बिनेशन भी ऐसा ही रहेगा, तो बॉडी में वह वायु को बढ़ने नहीं देती। और एज वी नो, शरीर में से वायु कम होगा तो शूल भी अपने आप कम होगा, क्योंकि जहाँ जहाँ पे भी दर्द है, पेन है, शूल है, वहाँ पे आयुर्वेद के हिसाब से वायु बढ़ा हुआ है। जिनके बॉडी में कर्मी है, वॉर्म्स है और बार बार वॉर्म्स होते रहते हैं, उनके लिए भी त्रिकटु चूर्ण सर्वोत्तम है। आप सुबह शाम उनका सेवन कर सकते हो। ऑलमोस्ट 3 महीना कंटिन्यूस अगर आप सेवन करोगे तो डेफिनेटली आपको वॉर्म्स में उत्तम परिणाम मिलेगा। त्रिकटु कौन कौन से डिसीज को दूर करता है उसकी जानकारी देते हुए आचार्य वाग्भट जी अपने अष्टांग हृदय ग्रंथ में बताते हैं कि स्थौल्याग्नि सदन श्वास कास श्लीपद पीनसान। हम एक के बाद एक अगर डिटेल में देखें तो स्थौल्य यानी स्थूलता, ओबेसिटी, अग्नि यानी मंदाग्नि, श्वास यानी अस्थमा,
कास यानी खांसी या ब्रोंकाइटिस, स्लीपद यानी हाथी पंगा या फाइलेरियासिस और पीनस यानी पुरानी सर्दी, यह सब रोगों में त्रिकटु उत्तम परिणाम देता है। प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो कोई भी प्राणवाह स्रोतस के डिसीजेस यानी कि पुरानी सर्दी, खांसी, अस्थमा, न्यूमोनिया, एलर्जी, साइनस, यह सब डिसीज में त्रिकटु उत्तम परिणाम देता है। अगर बच्चों को बार बार सर्दी जुकाम होता है तो सीतोपलादी चूर्ण 1 पार्ट, यष्टि मधु यानी जेठी मध का चूर्ण 1 पार्ट, त्रिकटु चूर्ण उसमें 1/4 पार्ट डाल दो। यह कॉम्बिनेशन में से आधा आधा चम्मच बच्चों को अगर हनी में मिला के चटाया जाए तो डेफिनेटली उत्तम परिणाम मिलता है। कोई भी ऐसे डिजीज जिसमें ज़्यादा दर्द होता है, जैसे कि रूमेटोड आर्थराइटिस, जैसे कि घुटनों का घसारा यानी ऑस्टियोआर्थराइटिस, साइटिका, यह सब डिसीज में भी त्रिकटु चूर्ण उत्तम परिणाम देता है। हो सके तो त्रिकटु चूर्ण को कैस्टर ऑयल यानी कि एरंड तेल के साथ लिया जाना चाहिए। जैसे कि आचार्य ने बताया है कि स्थूलता यानी ओबेसिटी है, मेदस्विता है, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, तो वैसी कंडीशन में भी त्रिकटु चूर्ण वह सूक्ष्म लेवल तक वर्क करता है और वह शरीर में मेटाबॉलिज्म को चेंज करके, सुधार करके वजन को कम करता है। जो लेडीज़ को पीरियड्स के प्रॉब्लम्स है यानी कि पीरियड्स रुक रुक के आना, बार बार आना, पेनफुल आना, पीसीओडी होना, तो यह सब कंडीशन में त्रिकटु चूर्ण उत्तम परिणाम देता है। बेसिकली जैसे कि हमने जाना, त्रिकटु चूर्ण शरीर में कफ और वायु को कम करता है। अगर आपको कफ का रोग है तो उसको हनी के साथ लेना चाहिए, और अगर आपको वायु का रोग है तो उसको आपको गाय के घी के साथ लेना चाहिए। अभी प्रश्न यह है कि त्रिकटु चूर्ण का सेवन किन किन लोगों को नहीं करना है। तो जिनकी गर्म प्रकृति है, जिनकी पित्त प्रकृति है, जिनके शरीर में पित्त की वजह से डिसीज ज़्यादा होते हैं, जैसे कि अल्सर्स है, एसिडिटी है, ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स है, बहनों को जिनको पीरियड्स मासिक स्राव ज़्यादा आते हैं, और जो प्रेग्नेंट लेडी है उनको त्रिकटु का सेवन नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यह हो गई त्रिकटु चूर्ण की बात। अभी मॉनसून नज़दीक है, घर में त्रिकटु चूर्ण रखिए। कोई भी डाइजेशन रिलेटेड कोई भी तकलीफ होती है या तो शरीर में कफ बढ़ता है तो यह कंडीशन में त्रिकटु चूर्ण का अवश्य प्रयोग करिए। धन्यवाद।